देखिए आज के टाइम में जो सबसे ज्यादा जरूरी चीज है, तान्या और जतिन आपको वही शॉपिंग करवाने वाले N95 मास्क। आज एक नहीं बल्कि 50 आपको यहां पर देने वाले हैं, साथ में 10 कनेक्टर एब्सोल्युटली फ्री देने वाले हैं। और N95 मास्क ही क्यों? क्योंकि WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी रिकमेंड करता है कि ये मास्क सबसे ज्यादा सेफ माना जाता है। फिलहाल 50 मास्क आपको यहां पर दिए जाएंगे। आप अपने घर के लिए, फैमिली मेंबर्स के लिए, रिलेटिव्स के लिए, सबके लिए मास्क जो खरीद सकते हैं। देखिए ये मास्क कितना कंफर्टेबल है वो आपको दिखाना चाहते हैं। यहाँ पे जो आपको लाइन मिल जाती है, यहाँ से ये कनेक्ट होता है और आपकी नोज पे टिका रहता है। वहीं साइड में अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको इलास्टिक मिल जाती है, जिससे ये आपके कान पे प्रॉपरली फिट हो जाता है। अच्छा, इसकी अगर आप कवरेज देखें तो ये देखिए जरा, ये प्रॉपरली आपके माउथ को कवर कर देती है, यानी कि आप जब इसे पहनते हैं तो आप सुरक्षित रह सकते हैं। आप ये सोच सकते हैं कि कहीं से भी जो है बाहर की जो मिट्टी है, जर्म्स है, वो अंदर नहीं जा रहे हैं। और कितने अच्छे से आपके फेस को कवर करता है। ऐसे आपको एक नहीं बल्कि पूरे 50 मास्क मिल और जाते हैं। साथ में 10 कनेक्टर्स भी आपको दिए जा रहे हैं। कुल मिला की कीमत जो है वो सिर्फ 499 रुपए यहाँ पर पड़ने वाली है। 499 में इतनी सारी चीजें आपको यहाँ पर मिलने वाली है। 50 मास्क हो गए, 10 कनेक्टर हो गए, खरीद लीजिए क्योंकि ये बिल्कुल मुफ्त में आपको दिए जाएंगे। इसके अलग फायदे होते हैं कि मास्क जो है वो टाइट नहीं रहता है। एग्जैक्टली और यहाँ पे आपको बताना चाहते हैं कि आज 9 रुपए पर पीस पे आपको ये मास्क दिया जा रहा है। ओरिजिनल N95 मास्क है जो 9 रुपए का आपको पड़ने वाला जब आप पूरा कॉम्बो लेते हैं। और साथ ही में हम लोग अगर बात करें तो कितने सारे आर्टिकल्स देखने के लिए हमें मिल जाते हैं कि आपको नॉर्मल मास्क को क्यों अपग्रेड कर देना चाहिए N95 में, बिकॉज ये सेफ माना जाता है। 95% ये आपको ज्यादा सुरक्षा देता है। तभी तो कह रहे हैं जब इंटरनेट पे भरमार लगी हुई है कि N95 मास्क ही इस्तेमाल किया जाए। जो सर्जिकल मास्क होते हैं, कपड़े वाले मास्क होते हैं, वो सेफ नहीं माने जाते। देखिए ये 5 लेयर वाला मास्क है। 5 लेयर का मतलब ये हो गया कि आपको प्रॉपर सुरक्षा मिल रही है। देखिए टॉप लेयर आप देख रहे हैं, एक पहली लेयर, दूसरी लेयर देख लीजिए, तीसरी लेयर, मतलब 5 लेयर्स वाला ओरिजिनल N95 मास्क आपको दिया जा रहा है। प्रॉपर 5 लेयर्स वाला ये मास्क है। ऐसा नहीं है कोई भी आपको मास्क दे रहे हैं, हम आपको प्रॉपर 5 लेयर वाला मास्क दे रहे हैं। और 50 मास्क की शॉपिंग आपको कराई जा रही है, जिसके साथ 10 कनेक्टर आपको एब्सोल्युटली फ्री दिए जा रहे हैं। देखिए 50 मास्क आजकल तो घर में होने ही होने चाहिए। आपकी पूरी फैमिली है, पूरी फैमिली इसका इस्तेमाल कर सकती है। घर से बाहर आप बिना मास्क के कदम नहीं रख सकते, इसलिए आज फोन उठाइए और शॉपिंग जरूर कीजिए। और इन मास्क का सबसे बड़ा फायदा ये भी होता है कि इन्हें आप रीयूज कर सकते हैं। जैसे सर्जिकल मास्क जो होता है, उनके कहते हैं कि जो लाइफ होती है वो तकरीबन 12 घंटे 24 घंटे की होती है, लेकिन ये एक ऐसा मास्क है, आज आपने एक मास्क जो है इस्तेमाल किया, लेकिन अब इसको वॉश करके दोबारा इस्तेमाल करना चाहते हैं, वॉश करके दोबारा भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तभी कह रहे जुड़ के खरीदारी जरूर कीजिए। देखिए ये मास्क जो है प्रॉपर्ली आपको फिट आ जाएगा। इसके साथ कनेक्टर भी दिया जा रहा है। अगर बहुत बार ऐसा होता है जो लेडीज होती हैं उनको बाल जो है उनके बाल बीच में आते हैं, तो ये कनेक्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कनेक्टर से ये आपको अपने कान पे ना लगाना पड़े। जिसको भी इरिटेशन होती है कान पे इसके स्ट्रिंग्स लगाने में, वो इस कनेक्टर का इस्तेमाल करके इसके अपनी गर्दन के साइड से अटैच कर सकते हैं, जिससे ये कंफर्टेबल भी रहे और आपके फेस को प्रॉपर्ली कवर कर ले। अब आप ये देखिए कनेक्टर आपकी इस तरीके से मदद और करने साथ ही में वाला है। 50 मास्क आपको मिलने वाले। कौन से? N95 असली N95 मास्क आपको दिए जा रहे हैं। और आज की शॉपिंग में 10 ये कनेक्टर जो भी हमने आपको फायदा दिखाया, एब्सोल्युटली फ्री में दिए जा रहे हैं। और साथ में आपको बताना चाहते हैं कि आज 9 रुपए प्रति पीस आपको मिलने वाला है, यानी कि आज जो आप शॉपिंग करने वाले हैं वो ऐसी शॉपिंग है जो 9 रुपए प्रति पीस पे आपको एक N95 ओरिजिनल मास्क देने वाली, क्योंकि 50 मास्क की शॉपिंग आपको कराई जा रही है, जहां पे आपको 10 कनेक्टर एब्सोल्युटली फ्री दिए जा रहे हैं। देखिए 5 लेयर का मास्क है, इसका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस आपको दिखाया जा रहा है कि कैसे जो है यहाँ पे आपको 5 लेयर्स इसके अंदर मिलती हैं। ऐसा नहीं कि ऐसा वैसा मास्क आपको उठा के दे दिया। कपड़ों के मास्क में क्या होता है, उसके अंदर कोई लेयरिंग नहीं होती है, वो सिर्फ एक कपड़ा होता है, नॉर्मल कपड़ा होता है। लेकिन यहाँ पे प्रॉपर 5 लेयर वाला आपको मास्क मिलता है, जिससे आपका फायदा होगा। और अगर आप इंटरनेट पे जाएंगे, हर कोई रिकमेंड कर रहा है कि भैया जो नए नए यहाँ पर वायरस चल रहे हैं, बीमारियां चल रही हैं, उनसे बचने के लिए मास्क क्यों पहनना चाहिए, और वो भी N95 मास्क ही क्यों पहनना चाहिए। जैसे नाम में ही 95 है, तो ये 95% ज्यादा सुरक्षा देता है, जो कि कपड़े वाले और सर्जिकल मास्क नहीं दे पाते। एग्जैक्टली इसलिए आपको कहा जा रहा है कि आज आप ये N95 मास्क की शॉपिंग जरूर कीजिए। देखिए ये जो 50 मास्क आप देख रहे हैं, ये 50 के 50 मास्क आपके होने वाले हैं। 499 रुपए में ये 50 मास्क आपको मिलने वाले हैं। देखिए ओरिजिनल N95 मास्क है, इसको हमने पहन रखा है। इसका फायदा क्या होता है, ये जब ऊपर कनेक्टर देख रहे हैं, ये नोज पे टिका रहता है। नहीं तो बहुत सारे मास्क होते हैं ऐसे गिर जाते हैं, लेकिन क्योंकि यहाँ पे आपको एक कनेक्टर मिल जाता है, ये नोज पे टिका रहेगा। और वहीं पर साइड से आपको दिखाना चाहते हैं, ये जो स्ट्रिंग्स हैं, इस स्ट्रिंग्स के जरिए ये आपके फेस पे अच्छे से बैठ जाता है। अच्छा, मास्क पहन के ही तान्या आपको बता रही है, वरना दूसरी
दूसरे मास्क में बोला भी नहीं जाता है। 499 में 50 N95 मास्क और 10 कनेक्टर, बहुत ही कमाल की डील लेकर आए हैं और एक पीस पड़ रहा है इस महंगाई के जमाने में सिर्फ 9 रुपए। 9 रुपए का एक पीस आज आपको मिल जाता है। देखिए मास्क के बिना तो घर से बाहर कदम निकलना बहुत ही ज्यादा बिल्कुल हानिकारक हो सकता है। आप सोचिए, आप जो हैं घर से बाहर नहीं निकलते हैं बिना मास्क के, लेकिन क्या आपको लगता है कपड़े के मास्क सुरक्षित होते हैं? नहीं। हम आपको बताना चाहते हैं ये 5 लेयर वाला मास्क है जिसके अंदर 5 लेयर्स आपको मिल जाती हैं, यानी कि सुरक्षा जो है वो आपकी 5 गुना हो गई है। N95 मास्क इसलिए रेकमेंड किया जाता है क्योंकि इसमें 5 लेयर्स होती हैं। WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन भी रेकमेंड करती है कि आप N95 मास्क का ही इस्तेमाल करें। हर लेयर का जो प्रोसेस है वो आपको दिखाया जा रहा है, कैसे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस इसलिए दिखाया जाता है जिससे आपको यकीन हो जाए कि आज हम आपको ओरिजिनल N95 मास्क ही दे रहे हैं, क्योंकि आजकल मास्क के बिना जतिन हम लोग कमरे से भी बाहर निकलना पसंद नहीं करते। वही तो कह रहे हैं, और आज के टाइम में देख रहे हैं कि बीमारी कितनी ज्यादा जल्दी जल्दी बढ़ रही है। थोड़ी सी लापरवाही हमारा ही नुकसान करने वाली है। यहां पर आप देख लीजिए 50 मास्क का सेट आपके लिए लेकर आए, एक भी नहीं 50 N95 मास्क आपको दिए जा रहे हैं, 10 कनेक्टर जो आपको एब्सोल्युटली फ्री मिलने वाले हैं और सब कुछ 499 में आपको दिया जा रहा है। बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं तान्या जहां पर अगर आप बाहर जा रहे हैं ना बिना मास्क के तो हजारों रुपए के चालान कट रहे हैं। ऑफ कोर्स, देखिए चालान भी कट रहे हैं और ऊपर से हमारी सेफ्टी हमारे ही हाथ में है। आजकल आप देखेंगे कितनी ज्यादा जो हमारा लाइफस्टाइल है, हमें बाहर आना जाना ही पड़ता है, लेकिन आपको लगता है बाहर बिना मास्क के जाना सेफ है? बिल्कुल भी नहीं। 5 परतों का शक्तिशाली फिल्टर आपको दिया जा रहा है, इसको पहन के आप बाहर जा सकते हैं, सब्जी लेने जाना है, मार्केट जाना है, कोई काम है। देखिए वैसे तो कहा जाता है कि घर से बाहर निकले ना बिना किसी काम के, लेकिन हम आपसे कहना चाहते हैं कि अगर आपको बाहर निकलना भी पड़ रहा है तो बिना मास्क के तो बिल्कुल मत निकलिए। आज 50 मास्क आपको दिए जा रहे हैं, पूरी फैमिली के लिए मास्क होने वाले हैं। और आपको बता दें ऐसा नहीं है कि ये बहुत ज्यादा महंगे हैं, 9 रुपए प्रति मास्क आपको दिया जा रहा है, यानी कि अगर आज आप शॉपिंग करते हैं तो आपका खर्चा भी ज्यादा नहीं होने वाला। भाई आजकल जो फैंसी मास्क होते हैं वही आपके 300-400 रुपए के आ जाते हैं, लेकिन आज आपको ओरिजिनल N95 मास्क दिया जा रहा है सिर्फ 499। और देखिए हम क्यों कह रहे हैं कि अपग्रेड करना चाहिए आपको नए मास्क मतलब N95 मास्क की तरफ, क्योंकि नए नए जो वेरिएंट आ रहे हैं वो बहुत ज्यादा खतरनाक हो रहे हैं, बहुत जल्दी जल्दी स्प्रेड कर रहे हैं, जो कि कपड़े के मास्क या फिर वो सर्जिकल मास्क जो है उनसे सुरक्षा पूरी तरीके से नहीं मिल पाती है। लेकिन N95 मास्क आपको अच्छी सुरक्षा दे सकता है। WHO भी रिकमेंड करता है। आज क्वांटिटी मिल रही है आपको मास्क। देखिए आज आपको एक ऐसी डील दी जा रही है जिसके अंदर बजट वाली डील भी है और साथ ही में सबसे ज्यादा जरूरतमंद वाली डील है। ये 50 मास्क आपको दिए जा रहे हैं 499 में, यानी कि एक मास्क की कीमत आपको 9 रुपए की पड़ती है। अब आप ये देखिए मैंने इसे पहन रखा है, यहाँ पे सबसे पहले आपको दिखाना चाहते हैं ये कनेक्टर आपको मिलता है जिससे ये आपकी नाक पे बैठा रहता है, ऐसा नहीं है कि बार बार नीचे गिर जाता है। वहीं पर साइड में अगर आप ये स्ट्रिंग्स देखें, ये स्ट्रिंग्स जो हैं ये आपको अच्छी क्वालिटी की मिलती है जिससे ये आपके फेस को प्रॉपर्ली कवर करता है, आपको बोलने में भी आसानी होती है और साथ ही में आपकी सुरक्षा भी पूरी होती है। हर तरफ से आपको ये प्रोटेक्शन देता है, इसलिए आज शॉपिंग जरूर कीजिए। और ये N95 मास्क ही बेटर क्यों है दूसरे मास्क के, मैं आपको बता देता हूं। जो कपड़े वाले मास्क हम लोग इस्तेमाल करते हैं पूरी तरीके से सुरक्षित नहीं होते, आर पार आपको यहां पर दिखाई दे रहा होगा। ये सिर्फ 1 या 2 बार इस्तेमाल किया जा सकता है। सर्जिकल मास्क की तो लाइफ ही कहते हैं 12 घंटे 24 घंटे होती है, इसके बाद डॉक्टर भी कहते हैं इन्हें फेंक देना चाहिए। और लेकिन N95 मास्क जो है किस तरीके से आपको सुरक्षा देने वाले हैं वो आपको एग्जांपल के तौर पर दिखा देते हैं। फिलहाल इसके अंदर हमने पानी डाल के दिखाया है, पानी जो है वो आर पार नहीं हो रहा है। इस तरीके से जो वायरस है वो भी बाहर ही रहने वाला है, मास्क के अंदर नहीं आने वाला है। बढ़िया चीज आपके लिए लेकर आए हैं। N95 मास्क की आज आप खरीदारी कर रहे हैं और 50 मास्क आपको मिलने वाले हैं। और असली मास्क कैसे है, क्योंकि सर्टिफाइड प्रोडक्ट आपके लिए लेकर आए हैं और सर्टिफिकेशन आप यहां पर खुद देख सकते हैं। आप देख लीजिए कि आज आपको ये सर्टिफाइड प्रोडक्ट 9 रुपए का एक पड़ने वाला है, क्योंकि आज आप 50 मास्क की शॉपिंग करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 499 रुपए में, यानी कि आज जो शॉपिंग आप कर रहे हैं वो 9 रुपए की एक मास्क आपको दे रही है। और यहां पर आप आर्टिकल देख लीजिए इंटरनेट पे जो देखने के लिए मिलेंगे, ये देख रहे हैं CNN का आर्टिकल है जहां पर आपको कहा जा रहा है कि N95 मास्क किस तरीके से बेटर है, किस तरीके से नए वेरिएंट से इस मास्क से बचा जा सकता है। जो कपड़े के मास्क हैं या फिर सर्जिकल मास्क है वो इतनी ज्यादा सुरक्षा आपको नहीं दे पाते जितना N95 आपको देता है, इसलिए WHO भी रिकमेंड करता है इस तरह के मास्क। लेकिन आप खुद बताइए 9 रुपए में अगर असली N95 मास्क मिलेगा तो आप खरीदारी क्यों नहीं करेंगे? बल्क में खरीदारी कीजिए, कुछ डोनेशन के लिए भी देना चाहते हैं तो आप ये खरीदारी करके डोनेट भी कर सकते हैं। एग्जैक्टली, सोचिए जरा कितना ज्यादा फायदा होने वाला है। अब आप ये देखिए जरा कि यहाँ पे आपको 5 लेयर वाला मास्क दिया जा रहा है। देखिए ऐसा नहीं है कि हम आपको सिर्फ बोल रहे हैं कि इसके अंदर 5 लेयर मिल रही है, इसके अंदर हमने इसकी प्रॉपर्ली 5 लेयर्स आपको दिखाई हैं। अब अगर आप किसी और मास्क में पानी डालेंगे, कपड़े के मास्क में पानी डालेंगे, किसी और नॉर्मल मास्क में पानी डालेंगे तो वो आर पार हो जाएगा। अब आप देख रहे हैं ये ब्रीदेबल जरूर है लेकिन पानी जो है आर पार नहीं हो रहा, यानी कि
आपको सुरक्षा इसके अंदर पूरी मिल रही है। 5 परतों का शक्तिशाली मास्क आपको दिया जा रहा है, 5 लेयर्स मिल जाती है। इसीलिए तो WHO इसको रेकमेंड करता है कि N95 मास्क सबसे ज्यादा सुरक्षित मास्क है और कपड़ों के मास्क से तो बिल्कुल आपको दूर ही रहना चाहिए क्योंकि वो किसी फायदा के नहीं होते हैं। बिल्कुल सही कहा। और एक टाइम आता है कि उनको इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए, तभी आपको कहा जा रहा है कि N95 मास्क जो स्टार्टिंग से कहा जा रहा है इस्तेमाल कीजिए। ये सर्जिकल मास्क है जो 12 घंटे 24 घंटे तक ही आप पहन सकते हैं। ये भी 10-12 रुपए का अगर आप खरीदते होंगे तो इसे हटाइए। इस तरीके का ये मास्क जो आप लेते हैं कपड़े वाला मास्क होता है, ये कहीं ना कहीं आर पार आप इसमें देख पा रहे होंगे, ये संपूर्ण सुरक्षा नहीं दे सकता। इसीलिए कह रहे हैं अपग्रेड कीजिए अपने मास्क को। आप 200, 250, 300 रुपए खर्च नहीं कर रहे हैं एक मास्क के लिए, 9 रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं एक मास्क के लिए जिसे आप रीयूज कर सकते हैं। दुनिया भर के आर्टिकल आप इंटरनेट पे देख सकते हैं कि N95 मास्क क्यों इस्तेमाल करना चाहिए, कपड़े वाले मास्क सर्जिकल मास्क की जगह इनको क्यों अपग्रेड करना चाहिए। इसीलिए आपको कहा जा रहा है कि जब इतनी बढ़िया शॉपिंग आपको करवाई जा रही है जो कि आपको बीमारी से बचा सकती है कहीं ना कहीं, तो ये जरूर करनी चाहिए। देखिए 50-50 मास्क आपको दिए जा रहे हैं और ओरिजिनल N95 मास्क है। अगर आप यहाँ पे देखें, यहाँ पे इसकी ब्रांडिंग आपको मिलती है। ऊपर कनेक्टर होने की वजह से ये नाक पे हमेशा टिका रहता है। अब आप यहाँ पे देखिए ये बार बार नीचे गिर नहीं रहा है क्योंकि यहाँ पे आपको कनेक्टर मिल रहा है। स्ट्रिंग्स जो है अच्छी क्वालिटी की आपको मिलती है, जो कान पे अच्छे से बैठ जाती हैं। पूरी तरीके से इसने आपके फेस को कवर कर लिया है। और ऊपर से आपको एक और चीज दिखाना चाहते हैं कि यहाँ पे आपको N95 की ब्रांडिंग भी मिल जाती है। तो आज जो आप शॉपिंग कर रहे हैं वो ओरिजिनल N95 मास्क की शॉपिंग कर रहे हैं और 9 रुपए का आपको ये एक मास्क पड़ रहा है क्योंकि 499 रुपए में आपको 50 मास्क मिल जाते हैं। यानी कि आज जो आप शॉपिंग कर रहे हैं उसके अंदर 9 रुपए का एक मास्क आपको पड़ रहा है। आपको कपड़े के मास्क भी आजकल बहुत महंगे मिलते हैं, ये तो ओरिजिनल N95 है जो आपको 9 रुपए का एक पड़ जाता है। इसलिए जल्दी से फोन उठा के ऑर्डर जरूर प्लेस कीजिए क्योंकि ये एक आवश्यकता है। और 5 लेयर वाला मास्क आपको दिया जा रहा है। इस तरह के फिल्टर वाले मास्क कहीं ना कहीं गवर्नमेंट भी कहती है नहीं इस्तेमाल करने चाहिए, और 5 लेयर मतलब 5 गुना ज्यादा सुरक्षा आपको यहाँ पर मिल जाती है। अब आप खुद बताएं ना कैसा मास्क आप इस्तेमाल करेंगे जो कि उतनी कीमत में मिल रहा है, जो कि आपको ज्यादा सुरक्षा दे सकता है, या फिर बाहर मास्क लेंगे जो कि ज्यादा सुरक्षा नहीं देने वाला। एग्जैक्टली इसलिए आपसे कहा जा रहा है कि 5 लेयर वाला ये ओरिजिनल N95 मास्क लीजिए। देखिए हम आपको इसका पूरा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस भी इसीलिए दिखा रहे हैं जिससे आपको यकीन हो जाए कि आज जो आप शॉपिंग कर रहे हैं वो ओरिजिनल N95 मास्क की शॉपिंग कर रहे हैं। WHO क्यों रेकमेंड करता है? क्योंकि इसके अंदर 5 लेयर्स होती हैं, तो इसलिए शॉपिंग करनी बहुत और यही मास्क आपको कहा जाता है कि आप इस्तेमाल कीजिए क्योंकि ये संपूर्ण सुरक्षा कहीं ना कहीं आपको यहां पर दे सकता है। और ये वाले जो मास्क हैं 12 घंटे 24 घंटे की लाइफ होती है, इसके बाद दूसरा लगाना पड़ता है। ये कपड़े वाले मास्क जो आप देखते हैं ये संपूर्ण सुरक्षा नहीं दे सकते हैं, और लेकिन जो हम आपको N95 मास्क दे रहे हैं इन दोनों से बेटर है। और कैसे बेटर है ये हम आपको एग्जांपल के तौर पे दिखा रहे हैं। बहुत सारे आर्टिकल इंटरनेट पे जो आप देख सकते हैं वहां पर कहा जा रहा है कि इस तरह के वायरस से बचने के लिए N95 मास्क आपको सुरक्षा दे सकता है। नए नए वेरिएंट हम लोग देखने के लिए मिल रहे हैं, और अगर इंडिया नहीं, इंडिया के बाहर भी कितनी सारी कंट्रीज में N95 मास्क इस्तेमाल किया जाता है। और WHO भी रेकमेंड करता है कि आप ये N95 मास्क ही खरीदें। यहाँ पे आपको N95 की ब्रांडिंग मिल जाती है, यानी कि ओरिजिनल N95 की शॉपिंग आपको कराई जा रही है। ये ओरिजिनल N95 मास्क है, ये आपको प्रॉपर कवरेज देता है और ये ओरिजिनल मास्क है। और कैसे है वो हम आपको डेमो करके दिखाते हैं। देखिए इस तरीके से दिखा देते हैं। फिलहाल N95 मास्क की पहचान आप कैसे कर सकते हैं, तो एक तो क्वालिटी जो है वो देख के ही पता लग जाती है। उसके अलावा अब आप देख रहे हैं, हमने सुना है कि पानी कहीं भी नहीं रुकता है, लेकिन आप यहाँ पर देख लीजिए कि कितना सारा पानी इस मास्क के अंदर हमने डाल दिया है लेकिन आर पार नहीं हो रहा है। इस तरीके से वायरस बैक्टीरिया जो बाहर की तरफ होंगे वो बाहर ही रहेंगे, अंदर मास्क के नहीं आने वाले। 95% आपको सुरक्षा मिलती है, इसलिए नाम भी इसका N95 है। अब बाहर कोई इस तरह के डेमो भी नहीं करके दिखाता है, और ये सुरक्षा आज के टाइम में काफी ज्यादा जरूरी है जो हम आपको कम कीमत में ऑफर कर रहे हैं। देखिए कम कीमत भी है और साथ ही में क्वांटिटी आपको पूरी दी जा रही है। 50-50 मास्क आपको दिए जा रहे हैं। ओरिजिनल N95 मास्क है, यहाँ पे आपको इसकी ब्रांडिंग मिल जाती है और साथ ही में प्रॉपर कवरेज मिल जाती है। ओरिजिनल N95 मास्क है और आपको ये 9 रुपए का पर पीस पड़ रहा है, यानी कि 9 रुपए का ओरिजिनल N95 मास्क आपको दिया जा रहा है। इसलिए शॉपिंग जरूर कीजिए क्योंकि ये आपकी सुरक्षा करने वाले हैं। हम आपसे बोलना चाहते हैं कि आज 50-50 आपको मास्क तो मिल ही रहे हैं, लेकिन एक जो यहाँ पे 10 तक कनेक्टर्स आप देख रहे हैं ये आपको एब्सोल्युटली फ्री मिल जाते हैं क्योंकि कनेक्टर के बहुत फायदे होते हैं। देखिए कनेक्टर का फायदा क्या होने वाला है, सबसे अच्छी बात यहाँ पर ये होने वाली है कि आप जितना लूज करना चाहें, टाइट करना चाहें आप कर सकते हैं। कानों पे जो है वो इतना इफेक्ट नहीं पड़ता है। काफी देर तक अगर आप मास्क जो है पहन के रखते हैं तो बिल्कुल पहन लीजिए। कनेक्टर जो है वो आपकी गर्दन में लगा रहेगा, और आप इसको टाइट करना चाहते हैं, लूज करना चाहते हैं
दोनों ऑप्शंस जो हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। तभी कह रहे हैं ये कनेक्टर लोग अलग से खरीदते हैं पैसे देके, लेकिन हम 50 मास्क, कितने 50 मास्क के साथ एब्सोल्युटली फ्री दे रहे हैं। इसके लिए कोई भी रकम आपको अदा नहीं करनी है। लेकिन एक चीज और है, अब तो मास्क पहन के काफी देर से हम बोल रहे हैं, बात कर रहे हैं, लोगों से पॉसिबल नहीं हो पाता है, लेकिन असली चीज जो होती है ना वो कंफर्ट आपको देती है। और साथ में इस तरह के मास्क, ये जो सर्जिकल मास्क है ये 12 घंटे 14 घंटे पहनने के बाद हटा दिया जाता है। डॉक्टर भी कहते हैं इसे रीयूज मत कीजिए। और ये कपड़े वाले मास्क ये हम क्यों खरीदते हैं? कम पैसे में मिल रहे हैं, लेकिन ये भी तो 9 रुपए का एक मास्क पड़ रहा है। ये ज्यादा सुरक्षा देने वाला है, जो मैंने पहना हुआ है ये ज्यादा सुरक्षा नहीं देने वाला है। और साथ ही में अपग्रेड करना चाहिए अपने मास्क को N95 में। क्यों? क्योंकि ये आपको 95% जो है ज्यादा सुरक्षा देता है। और ये हम नहीं बोल रहे हैं, ये इंटरनेट पे बहुत सारे आर्टिकल आपको बता रहे हैं। सोचिए, हम आपको कुछ भी ऐसे वैसा नहीं देंगे। हम आप जानते हैं कि आजकल सिचुएशन कितनी ज्यादा गंभीर है, इसीलिए आज आपको ओरिजिनल N95 मास्क ही दिया जा रहा है। 9 रुपए प्रति पीस इसलिए पड़ रहा है क्योंकि आज आप बल्क में शॉपिंग कर रहे हैं। 50 N95 मास्क आपको दिए जा रहे हैं, 10 कनेक्टर आपको एब्सोल्युटली फ्री दिए जा रहे हैं। 499 की छोटी सी कीमत है जो आज आपको देनी है, इसलिए जल्दी से फोन उठा के ऑर्डर जरूर प्लेस कीजिए। घर से बाहर निकलना है तो बिना मास्क के नहीं जाना चाहिए। लेकिन अब 14 मिनट का समय रह गया, 14 मिनट में ये शो खत्म हो जाएगा। मैं तो एक चीज आपको कहूंगा, मास्क आज के टाइम में पता है हर किसी को लगाना है, घर के बाहर जा रहे तो मास्क होना ही चाहिए। तो क्यों ना, जब 9 रुपए के अंदर N95 मास्क मिल रहा है जो हमने लगाया हुआ है, तो इसकी खरीदारी की जाए। घर बैठे बैठे मास्क आने वाले हैं। और आप आज का टाइम जानते हैं कितने केसेस बढ़ते जा रहे हैं, नए नए वेरिएंट आ रहे हैं। इंडिया में नहीं, बाहर पूरी जगह पूरे वर्ल्ड में इस तरह की जो समस्या हमें देखने के लिए मिल रही है। अब मास्क जब हमारी कहीं ना कहीं सुरक्षा कर सकता है तो हम असली मास्क क्यों ना पहने, असली N95 मास्क क्यों ना पहने जो कि कम कीमत में मिल रहा है। बाहर भी लेने जाते हैं आज के टाइम में भी N95 मास्क मैंने देखा कई कई केमिस्ट पे 30 रुपए 40 रुपए 50 80 रुपए का भी मिल रहा है, लेकिन यहाँ 9 रुपए का आपको पड़ रहा है। रीयूज कर सकते हैं, अपने लिए खरीदिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के लिए खरीदिए। और आप लापरवाही जो है वो मत कीजिए, मास्क जरूर पहन के रखिए। लेकिन उससे पहले बताना चाहते हैं आखिरी के 13 मिनट ही बचे हैं, शो खत्म होने वाला है। आप जल्दी से फोन उठा के ऑर्डर जरूर प्लेस कीजिए। मास्क एक जरूरत है, घर से बाहर निकलना है, मास्क के बिना आप नहीं निकल सकते हैं। मास्क अगर आपने पहना है तो आपको पता है कि आप सुरक्षित हैं, लेकिन अगर आपने कोई कपड़े का मास्क पहना है तो आप भी जानते हैं कि कपड़े के मास्क जो होते हैं उनका कोई फायदा नहीं होता, उनकी एक ही लेयर होती है। उसमें से तो अगर हमने पानी का टेस्ट भी आपको करके दिखाया, पानी आर पार हो जाता है, लेकिन जो ओरिजिनल N95 मास्क होते हैं वो ही आपको फायदा देने वाले हैं। बहुत सारे लोग ना इस तरह के मास्क जो है वो इस्तेमाल करते हैं, सर्जिकल मास्क जो कि 8 10 12 घंटे पहना जाता है, इसके बाद नहीं पहना जाता। कपड़े वाले मास्क जो होते हैं ये पूरी तरह सुरक्षा आपको नहीं दे सकते, लेकिन N95 मास्क हमें क्यों इस्तेमाल करना चाहिए हम नहीं बोलेंगे। इंटरनेट पे बहुत सारे आर्टिकल हैं जहां पर डॉक्टर्स के आर्टिकल्स भी हैं, न्यूज के आर्टिकल्स भी हैं, WHO के भी आर्टिकल्स हैं जो कहते हैं कि N95 मास्क अगर आप पहनते हैं तो ये 95% ज्यादा सुरक्षा देते हैं उनके मुकाबले जो कि कपड़े वाले मास्क और सर्जिकल मास्क है। एग्जैक्टली और ये सर्टिफाइड मास्क आपको मिल रहा है, यानी कि ये ओरिजिनल N95 मास्क है। ऐसा नहीं है कि हम आपको कोई एवी सा मास्क दे रहे हैं, हम आपको ओरिजिनल मास्क दे रहे हैं। 9 रुपए प्रति पीस पड़ रहा है, तो फोन उठा के ऑर्डर जरूर प्लेस कीजिए क्योंकि आज आपको बल्क में शॉपिंग कराई जा रही है। और इस तरह के फिल्टर वाले मास्क भी होते हैं जो कि पूरी तरह सुरक्षा नहीं देते। गवर्नमेंट ने भी कहीं ना कहीं इन्हें बैन किए हैं, मना किया है, लेकिन N95 मास्क जिसमें 5 लेयर आपको मिल जाती है और वो हम आपको यहाँ पर दिखा रहे, तो मतलब 5 गुना ज्यादा सुरक्षा आपको मिलने वाली है। और अभी लापरवाही जो है वो आप मत कीजिए, बिकॉज इस तरह की चीज जानलेवा हो सकती है जो आज के टाइम में चल रही है। और कितनी सारी कहानियां हम सुन चुके हैं। एक मास्क ही तो लगाना है तो N95 लगा लेते हैं जो कि आपको ज्यादा सुरक्षा दे सकता है। लेकिन अब शो खत्म होने में आखिरी के 11 मिनट का समय देखिए, सिर्फ और सिर्फ 11 मिनट ही बचे हैं। यहाँ पे आपको मास्क दिए जा रहे हैं 50 नंबर में। ये जितने भी मास्क आप देख रहे हैं ये सारे के सारे आज आपके होने वाले हैं। 10 कनेक्टर आपको एब्सोल्युटली फ्री दिए जा रहे हैं। कलरफुल मास्क है, घर के पूरे परिवार के लिए, सदस्य के लिए है। ओरिजिनल N95 मास्क है, देखिए इसको पहन के आप प्रॉपर कवरेज कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि आज 9 रुपए प्रति पीस पे आपको ये मास्क मिल जाता है। ये आज का ऑफर है, इसका फायदा जरूर उठाइए। आज आपको एक और ऑफर दिया जा रहा है, वो है कि जो कनेक्टर्स आप देख रहे हैं ये आपको एब्सोल्युटली फ्री में मिल जाते हैं। 10-10 कनेक्टर आपको मिल रहे हैं जो फ्री में मिल रहे हैं। 50-50 मास्क की शॉपिंग आपको करा रहे हैं। कनेक्टर का फायदा ये होता है कि आप इसको प्रॉपरली पहन सकते हैं। इसके अंदर आपको कोई कानों में दर्द अगर मान लो हो रहा है, बाल बीच में आ रहे हैं, तो ये अच्छे से फिटिंग आ जाएगा और आपको कंफर्टेबल भी होगा। साथ में बहुत लोग सजेस्ट करते हैं कि कनेक्टर्स के साथ पहनिए, बहुत लोग प्रेफर करते हैं कनेक्टर्स के साथ पहनना। तो जिन लोगों को कनेक्टर्स चाहिए उसके लिए 10 कनेक्टर आपको एब्सोल्युटली फ्री दिए जा रहे हैं। तो फोन उठाइए और अपना ऑर्डर जरूर प्लेस कीजिए क्योंकि 499 रुपए में 50 मास्क मिल रहे हैं। 50 मास्क 10 कनेक्टर सब कुछ आपको दिया जा रहा है। मास्क में बोलना बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हो रहा है, पहनना बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हो रहा है, लेकिन ये मास्क अगर हम लोग लेते
लेते हैं तो सबसे पहले इनकी लाइफ 8-10 घंटे 12 घंटे होती है, इसके बाद डॉक्टर भी रिकमेंड नहीं करते हैं। ये कपड़े वाले मास्क आप खुद जानते हैं कितने ज्यादा फायदेमंद हैं, सुरक्षा दे सकते नहीं दे सकते, जिसमें चीज आर पार दिख रही है, एक सिंगल लेयर है, तो ये कहां से सुरक्षा देने वाले हैं? देखिए आपको सुरक्षा मिलेगी तो ओरिजिनल N95 मास्क से मिल सकती है। इसके सारे आर्टिकल्स जो हैं वो यही कहते हैं कि ओरिजिनल N95 मास्क जो है वो सबसे ज्यादा सेफ माना जाता है। आप कपड़े के मास्क पहनते हैं उसका कोई फायदा नहीं है। 9 रुपए में आज आपको ओरिजिनल N95 मास्क दिए जा रहे हैं। 50 मास्क की शॉपिंग आपको कराई जा रही है। 10 कनेक्टर आपको एब्सोल्युटली फ्री दिए जा रहे हैं, यानी कि आज आप जो शॉपिंग करते हैं 499 की, तो एक पीस की कीमत आपको पड़ती है सिर्फ 9 रुपए की। यानी कि जो ओरिजिनल N95 मास्क मैंने पहन रखा है इसकी कीमत 9 रुपए की है, जिससे 10 कनेक्टर आपको फ्री भी मिल रहे हैं। इसलिए फोन उठाइए, ऑर्डर जरूर प्लेस कीजिए क्योंकि ये ऑफर बाद में नहीं आने वाला है। देखिए N95 मास्क आपके लिए लेकर आए, जिसे जहां चाहें जैसे चाहें वैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, हर कोई इस्तेमाल कर सकता है। जो इस समय मैंने भी पहना हुआ, पहने बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है, बात करने में कोई दिक्कत परेशानी नहीं हो रही है। और आज आप देख लीजिए कि 499 में 50 तो N95 मास्क आपको दिए जा रहे हैं, साथ में 10 कनेक्टर एब्सोल्युटली फ्री दिए जा रहे हैं। मतलब 60 चीजें आपको यहां पर मिलने वाली है और यही फायदा आपको करवाने वाली है और हो सकता है बड़ी वाली बीमारी से भी आपको बचाओ। आप सोचिए जरा, अपनी सुरक्षा अपने ही हाथ में होती है, पूरे परिवार की सुरक्षा आपके हाथ में होने वाली है। आखिरी के 8 मिनट बचे हैं। 9 रुपए प्रति पीस पे आपको ओरिजिनल N95 मास्क दिया जा रहा है, इसलिए फोन अभी उठाइए, ऑर्डर जरूर प्लेस कीजिए, आपकी सुरक्षा आप ही के हाथ में है। देखिए आज आपको N95 के ओरिजिनल मास्क दिए जा रहे हैं। घर से बाहर आपको भी पता है कि आप पहन के कोई भी कपड़े का मास्क जाएंगे तो वो सुरक्षित नहीं है। ओरिजिनल N95 मास्क ही सबसे अच्छा होता है, जो कि 95% सुरक्षा आपको देता है, पहनने में कंफर्टेबल होता है और बहुत कम कीमत में मिल रहा है। लेकिन और भी चीजें हैं, और भी मास्क हैं जो कि मार्केट में बहुत जगह अवेलेबल हैं, जैसे सर्जिकल मास्क। इनकी लाइफ ज्यादा नहीं होती है, पूरी सुरक्षा नहीं दे सकते, कपड़े वाले मास्क की पूरी तरह सुरक्षा नहीं दे सकते। लेकिन ऐसा मास्क जिसमें 5 लेयर आपको मिल रही है, गवर्नमेंट भी रेकमेंड करती है, WHO भी रेकमेंड करता है कि N95 मास्क जो आपको पहनने चाहिए। बहुत सारे आर्टिकल्स आप खुद पढ़ सकते हैं, इंटरनेट पे देखने के लिए मिलेंगे। और अगर आप भी अपनी सुरक्षा करना चाहते हैं तो N95 मास्क का इस्तेमाल आप भी कर सकते हैं। देखिए आज आपको ओरिजिनल N95 मास्क जो मिल रहा है वो 9 रुपए प्रति पीस पे मिल रहा है, तो इसका फायदा जरूर उठाइए। पूरे परिवार के लिए कॉम्बो होने वाला है क्योंकि आपको 50 पीसेस दिए जा रहे हैं। आजकल मास्क की जरूरत तो पड़ती ही पड़ती है, पूरा दिन आप मास्क लगा के रखते हैं, तो क्यों ना आप ओरिजिनल N95 मास्क ही लगाएं। देखिए कपड़ों के मास्क से कोई फायदा नहीं होता है, उसके अंदर कोई लेयरिंग नहीं होती है। यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है कि 5 लेयर्स वाला मास्क आपको दिया जा रहा है, वो लेयर्स आपको दिखाई जा रही है। ये ओरिजिनल N95 मास्क है। देखिए 7 मिनट का वक्त बचा है, फोन उठा के ऑर्डर जरूर प्लेस कीजिए क्योंकि ऐसे ऑफर्स बार बार नहीं आते। यहाँ पे आपको प्रॉपरली मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस दिखाया जा रहा है, 5 लेयर का मास्क दिया जा रहा है। लेकिन आखिरी के अब सिर्फ और सिर्फ 6 मिनट ही बाकी है, इसलिए जल्दी से फोन उठाइए और ऑर्डर जरूर प्लेस। देखिए 6 मिनट में ये शो खत्म हो जाएगा, अभी मौका है, फायदा उठा लीजिए, पैसे भी आपके बचने वाले हैं, बढ़िया चीज आपको यहाँ पर मिलने वाली है। N95 की यहाँ पर बात की जा रही है। बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़ना स्टार्ट हो चुके हैं। देखिए बल्क शॉपिंग हम आपको करवा रहे हैं, अपने लिए खरीदारी करना चाहते हैं, रिलेटिव्स फ्रेंड्स या डोनेशन भी अगर आप करना चाहते हैं किसी नीडी इंसान को, तो आप ये मास्क दे सकते हैं। ये अच्छा काम होने वाला है और कम कीमत में शॉपिंग करें ना। देखिए 9 रुपए में असली N95 मास्क आपको मिल रहा है। शो खत्म होने वाले, इससे पहले जुड़ के खरीदारी जरूर कीजिए। देखिए जल्दी से खरीदारी कर लीजिए क्योंकि आज आपको 50 मास्क दिए जा रहे हैं 499 रुपए में, यानी कि एक मास्क की कीमत आपको पड़ी है सिर्फ और सिर्फ 9 रुपए की। ओरिजिनल N95 मास्क की शॉपिंग आपको कराई जा रही है। सिर्फ फोन उठाना है, ऑर्डर प्लेस करना है। आखिरी के 6 मिनट बचे हैं, फायदा जरूर उठाइए। देखिए 6 मिनट में शो खत्म हो जाएगा, लेकिन जो वायरस चल रहा है ये कब खत्म होगा ये हम नहीं जानते हैं। फिलहाल अगर आपको असली N95 मास्क चाहिए, नेशनल टेलीविजन से आज आप शॉपिंग कर रहे हैं, सर्टिफिकेट दिखा के आपको शॉपिंग करवा रहे हैं, लेकिन कम कीमत में शॉपिंग करवा रहे हैं। हम समझते हैं कि आज हर कोई इस मास्क का इस्तेमाल करे और बड़ी बीमारी से बच सके। देखिए आपको मास्क पहनना ही पहनना है। ये देखिए इसकी कवरेज आप देख रहे हैं, इसकी
कवरेज जो है प्रॉपर आपको मिल जाती है और 5 लेयर्स इसके अंदर आपको मिल जाती है। लेकिन 5 मिनट का वक्त बचा है, 9 रुपए का एक मास्क आपको आज दिया जा रहा है, तो इसका फायदा जरूर उठाइए। आखिरी के 5 मिनट में फोन उठाना है, ऑर्डर प्लेस करना है। ऑर्डर बुक करवाइए क्योंकि ये मास्क बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है, बात करने में बहुत ज्यादा आसानी हो रही है। 9 रुपए का मिल रहा है, लेकिन इस तरह का मास्क भी आप 8-10 रुपए का खरीदते हैं। ये कपड़े वाला मास्क होता है, इसमें एक ही लेयर मिलती है, मतलब वायरस आर पार हो सकता है। फिर सर्जिकल मास्क 8-10 घंटे की लाइफ होती है। लेकिन N95 मास्क क्यों जरूरी है, क्यों बेहतर है दूसरे मास्क के मुकाबले, ये हम नहीं कह रहे। इंटरनेट पे बहुत सारे आर्टिकल आपको बता देंगे, चाहे वो न्यूज के आर्टिकल हो, डॉक्टर के आर्टिकल्स हो, पॉलिटिशियन के आर्टिकल्स हो, WHO के आर्टिकल्स हो, वो आपको आसानी से देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको दिखाना चाहते हैं कि ओरिजिनल N95 मास्क की शॉपिंग जो आपको कराई जा रही है, नंबर में 50 आपको दिए जा रहे हैं, 10 कनेक्टर्स आपको एब्सोल्युटली फ्री दिए जा रहे हैं और 499 में 50 है, तो इसका अगर मैच किया जाए तो 9 रुपए का एक मास्क आपको मिल रहा है। ओरिजिनल N95 मास्क है, ये कवरेज आपको प्रॉपर्ली देता है और ये कपड़ों की मास्क की तरह नहीं है जिसके अंदर एक ही लेयर होती है, इसके अंदर 5 लेयर्स आपको मिल जाती हैं। 9 रुपए प्रति पीस आपको पड़ रहा है। जल्दी से फोन उठा के ऑर्डर जरूर प्लेस करें क्योंकि 499 में मिल रहे हैं आपको आज 50 मास्क। $499 की कीमत है, 50 असली N95 मास्क, साथ में 10 कनेक्टर एब्सोल्युटली फ्री। लेकिन डील जो है अगले 4 मिनट में खत्म हो रही है। देखिए शो खत्म हो जाएगा, लेकिन आप अपना ऑर्डर जरूर प्लेस कीजिएगा क्योंकि ये बात हो रही है आपकी सुरक्षा की। आपको ओरिजिनल N95 मास्क दिए जा रहे हैं, 9 रुपए की एक मास्क आपको पड़ रहा है। कपड़े का भी मास्क आप खरीदते हैं ना 20-30 रुपए का, तो वो भी आता है। आज 9 रुपए में आपको मास्क दिया जा रहा है, इसे फोन उठा के जरूर ऑर्डर प्लेस करें। देखिए सर्जिकल मास्क जिसकी लाइफ जो होती है 10-12 घंटे होती है, N95 मास्क जिसे पहनना बहुत ज्यादा आसान है, लाइफ ज्यादा होती है, 95% ज्यादा सुरक्षा देता है। ये मास्क भी 8-10 रुपए का मिलेगा, ये भी 10-12 रुपए का मिलेगा, ये सुरक्षित नहीं है। लेकिन N95 मास्क आज आपको 9 रुपए का मिल रहा है, वो इन दोनों के मुकाबले बहुत ज्यादा सुरक्षित है। लोग रिकमेंड करते हैं, हम नहीं बोल रहे, ये आर्टिकल्स कुछ आपको दिखा देते हैं जो कि इंटरनेट पे भर के आप देख सकते हैं कि N95 मास्क क्यों बेहतर है दूसरे मास्क के मुकाबले और कितना ज्यादा सुरक्षा आपको ये दे सकते हैं। देखिए सुरक्षा भी दे सकता है और साथ ही में प्रोटेक्शन आप देखिए ना कितनी मिल रही है। सर्टिफाइड प्रोडक्ट आपको दिया जा रहा है, ऐसा नहीं है ऐसा वैसा मास्क दे रहे हैं, कम दाम में दे रहे हैं तो कोई भी मास्क आपको दे देंगे, नहीं। हम आपको प्रॉपर N95 मास्क दे रहे हैं, ओरिजिनल N95 मास्क दे रहे हैं जो 499 रुपए में आपको दिया जा रहा है, जो 50 पीसेस आपको दिए जा रहे हैं। देखिए इसकी कवरेज देख लीजिए कितने अच्छे से होती है। ये ओरिजिनल N95 मास्क है, अगर आप ये खरीदने जाएंगे तो बाहर शायद आपको महंगी मिल सकती है, लेकिन आज आपको नाप तोल पे मिल रही है 9 रुपए की। तो जल्दी से फोन उठाइए, ऑर्डर प्लेस कीजिए क्योंकि आखिरी के सिर्फ और सिर्फ अब 3 मिनट ही बाकी हैं। N95 मास्क आपके लिए लेकर आए, एक नहीं, 10 नहीं, 20 नहीं, 40 नहीं, 50, जहां पर 10 कनेक्टर भी एब्सोल्युटली फ्री दिए जा रहे हैं और एक मास्क तकरीबन 9 रुपए का पड़ रहा है। 2 मिनट में शो खत्म हो जाएगा। ये मास्क भी 9-10 रुपए का, ये भी 9-10 रुपए का आपको दिया जा रहा है, लेकिन ये संपूर्ण सुरक्षा नहीं दे सकता है क्योंकि इसमें एक ही लेयर मिलने वाली है। इसकी तो लाइफ भी 10-12 घंटे होती है। तो आप खुद बताइए 9-10 रुपए में एक ऐसा मास्क लेना चाहिए जो सुरक्षा ना दे, या वो मास्क लेना चाहेंगे जो कि आपको ज्यादा सुरक्षा देने वाले हैं। आर्टिकल्स आप खुद देख सकते हैं, यहां पर इंटरनेट पर देखने के लिए मिलेंगे। बढ़िया डील लेकर आए, क्वालिटी क्वांटिटी दोनों आपको मिलने वाली है। 50 N95 मास्क, 10 कनेक्टर एब्सोल्युटली फ्री है। यहां से लेकर वहां तक कुल मिला के 50 मास्क है और साथ में 10 कनेक्टर एब्सोल्युटली फ्री है। यानी कि आज 50 मास्क की अगर आप शॉपिंग करते हैं तो 499 की होती है, तो यानी कि एक मास्क की कीमत आपको पड़ रही है 9 रुपए की। ये जो ओरिजिनल N95 मास्क आप देख रहे हैं इसकी कीमत 9 रुपए की आपको पड़ने वाली है। देखिए ये बहुत ही कम कीमत है आपके परिवार की सुरक्षा के लिए, तो जल्दी से फोन उठा के ऑर्डर जरूर प्लेस कीजिए क्योंकि 50 मास्क आपको दिए जा रहे हैं जो आपकी फैमिली को चाहिए ही चाहिए होंगे। 9877 बोल के आपको ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। पैसे तब देने जब आपके घर पे आ जाए। शो खत्म होने वाला है, जल्दी से फोन उठाइए, ऑर्डर प्लेस कीजिए। 75% का डिस्काउंट आपको मिल जाता है और आपको बार बार डेमोज करके दिखाते चले जा रहे हैं और बताते चले जा रहे हैं कि ओरिजिनल N95 मास्क कैसे है। इसके अंदर 5 लेयर्स आपको मिल जाती है, हर लेयर पे हमने नंबर लिखा गया है क्योंकि आपको यकीन दिलाने के लिए हमने ऐसा किया है। 1 मिनट का वक्त बचा है, आपको सिर्फ फोन उठाना है, ऑर्डर प्लेस करना है। पैसे भी तब देने हैं जब ये आपके घर पे आ जाए। और कैश ऑन डिलीवरी की सुविधा इसे ही कहा जाता है। मैं आपको एक चीज जरूर
रिकमेंड करूंगा कि आप इन मास्क की खरीदारी जरूर कीजिए जो हम आपके लिए लेकर आए। जो मैंने पहना है ये 9 रुपए का तकरीबन मिल रहा है, और ये जो मास्क है ये भी 9-10 रुपए का अगर आप मार्केट से लेते हैं तो इसमें एक लेयर मिलेगी, सुरक्षा नहीं मिल पाएगी। इसकी लाइफ 10-12 घंटे होती है, इसको आप रेगुलर नहीं पहन सकते हैं। तो 9-10 रुपए जब आप खर्च कर ही रहे हैं तो क्यों ना उसके लिए आप N95 मास्क खरीदे, जिनको गवर्नमेंट रिकमेंड करती है, WHO रिकमेंड करते हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं। और ये हम नहीं बोल रहे हैं, कितने सारे आर्टिकल्स आप खुद इंटरनेट पे पढ़ सकते हैं जहां पर आप इन मास्क के बारे में पढ़ के खरीदारी कर सकते हैं। लेकिन तान्या, अब जो शो है वो खत्म होने वाला है, स्टॉक्स भी हमारे पास बहुत कम रह गए। कुल मिला के 60 चीजें मिल रही है 499 रुपए में। देखिए यहाँ पे आपको 50 मास्क मिल जाते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 लेके 50 तक आपको 50 मास्क मिल जाते हैं। 10 कनेक्टर आपको एब्सोल्युटली फ्री मिल जाते हैं। ये पूरा कॉम्बो आपको मिल जाता है और एक पीस की कीमत आपको पड़ती है 9 रुपए की, तो इसका फायदा जरूर उठाइए। ओरिजिनल N95 मास्क है, ये 50 पीसेस आपको दिए जा रहे हैं। जल्दी से फोन उठाइए, ऑर्डर प्लेस कीजिए। 9 रुपए का एक मास्क आपको पड़ने वाला है। घर से बाहर बिना मास्क के नहीं निकल सकते हैं, ये आपकी सुरक्षा करने वाले ओरिजिनल N95 मास्क की शॉपिंग आपको जतन और तान्या करा रहे, तो शॉपिंग जरूर कीजिए।